हेलो फ्रेंड्स, गाड़ी है हुंडई औरा सीएनजी। प्रॉब्लम है जो हमारी माल फंक्शन लाइट है, ये ब्लिंक होती है स्टार्ट गाड़ी में। और कस्टमर कहना है पिकअप और पावर बिल्कुल भी नहीं कार में। आइए इसको करेंगे डायग्नोस। इंजन हमारा स्टार्ट हो गया है। आप आरपीएम के फ्लक्चुएशन को देख सकते हैं, कम ज़्यादा हो रहा है। गाड़ी को हमने किया स्कैन, गाड़ी में कोई कोड भी नहीं। ये देखिए माल फंक्शन लाइट ब्लिंक होना शुरू हो गया है और इस पोजीशन पे गाड़ी को स्कैन कर रहे हैं तो गाड़ी में कोई भी कोड जनरेट नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स, मैनुअली चेक किया मैंने तो इसमें प्रॉब्लम पाया है। 4 नंबर स्पार्क प्लग बिल्कुल काला है, यानी 4 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा बिल्कुल भी। देख सकते हैं फ्रेंड्स, इंजन हमारा स्टार्ट है। 4 नंबर कॉइल है जो ये, इसमें करंट नहीं आ रहा है। तो चेक करेंगे इसके इग्निशन कॉइल को। तो इग्नाइटर कॉइल मैंने नया मंगा लिया है पहले से ही, जो कि ये सेट ऑफ 4 आता है चारों सिलेंडर का, एक में ही ओरिजिनल हुंडई का। दिखाते हैं आपको इसको चेंज करके। देख सकते हैं इंजन का वाइब्रेशन भी आप, बहुत ज़्यादा हंटिंग इंजन में। बदल कर चेक करते हैं इसको। फ्रेंड्स देख सकते हैं नई कॉइलें फिट कर दी हैं। चेक करते हैं इसको स्टार्ट करके। करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। देख सकते हैं गाड़ी बिल्कुल साइलेंट हो चुकी है। गाड़ी में किसी प्रकार की मिसिंग नहीं है, गाड़ी हमारी ओके है। तो फ्रेंड्स, इस तरह की जानकारी के लिए जुड़िए हमारे चैनल से। इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।